ये सर्द हवाएं और ये धुंधली रात, ये सर्द हवाएं और ये धुंधली रात मुझसे एक सवाल पूछती है। आज फिर से अकेले खड़े हो यहाँ, आज फिर से अकेले खड़े हो यहाँ, किसी के इंतजार में हो क्या? आज फिर से उनके प्यार में हो ना? तुम्हें कितनी बार तो यहाँ बिलखते आंसुओं के साथ तुम्हारे टूटे हुए दिल को देखा है, तुम्हें कितनी बार तो यहाँ बिलखते आंसुओं के साथ तुम्हारे टूटे हुए दिल को देखा है, तुम थकते नहीं हो क्या? ये एक सवाल था खुद से खुद ही के लिए, तुम थकते नहीं हो क्या? के बरसों बाद आज उसकी आवाज सुनी तो मेरे आंसू आ गए, बरसों बाद उसकी आज आवाज सुनी तो मेरे आंसू आ गए। माँ के सामने कचरे का बहाना बनाया था, बरसों बाद उसकी आवाज सुनी तो मेरे आंसू आ गए। माँ के सामने कचरे का बहाना बनाया था, माँ ने मुझे बड़े प्यार से गले लगाया और पूछा, बेटे साथ साथ बता के बैरन का फोन आया था। सोच कितना तोड़ा होगा तूने उस इंसान को, सोच कितना तोड़ा होगा तूने उस इंसान को जो आज खुद से भी नफरत करने लगा है। क्या इजहार करना ही प्यार है, इंतजार करना प्यार नहीं? क्या किसी को पा लेना ही प्यार है, उसको सिर्फ चाहना प्यार नहीं? अगर उसकी सारी ख्वाहिशों को पूरा करना प्यार है तो उसकी लिए, उसके खुशियों के लिए दुआएं करना वो क्या? दो लाइनें में मैं उसके और अपने रिलेशन की बात बताऊंगा आपको, दो लाइनों में गौर फरमाइएगा। कि उससे मोहब्बत इतनी की मुंह नहीं मोड़ सकता, उससे मोहब्बत इतनी की मुंह नहीं मोड़ सकता, और उससे नफरत इतनी की उसे ऐसे नहीं छोड़ सकता। तुम्ही से सीखा है मैंने इग्नोर करना, तुम्ही से सीखा है मैंने इग्नोर करना, अब तुम्हारा सिखाया तुम ही पे आजमायो तो रोया क्यों? के अब तेरा हाथ मेरे हाथ में क्यों रखा है, तेरे दिल से मोहब्बत थी जो तूने गैर को दे रखा है। ये तेरा हाथ मेरे हाथ में क्यों रखा, और मैं तुझे और मैं तेरी मुस्कुराहट के लिए नादानियां करता रहा। यार तूने मुझे जोकर समझ रखा है। ना टूटे जाने वाले रिश्ते, ना टूटे जाने वाले रिश्ते जन्मों जन्मों के साथ साथ रहेंगे, ऐसे कहे जाने वाले रिश्ते एक ना एक दिन ना टूट ही जाते हैं। पर फिर भी ना हम आखिरी उम्मीद करना नहीं छोड़ते, पर फिर भी ना हम अपने दिल से उसे कभी भुला नहीं पाते। वो आशिक भी ना कितना डेयरिंग होता है। वो आया भी मनाने उस वक्त, वो आया भी मनाने उस वक्त जब जनाजा उठने वाला था, वो आया भी मनाने उस वक्त जब जनाजा उठने वाला था, या खुदा तेरा बनाया बंदा आज फिर तमाशा करने वाला था। कि मैं उनकी हर बार गलतियां माफ करता हूं, इस बार उन्होंने मुद्दा बना रखा है। मैं उनकी हर गलतियां माफ करता हूं, उन्होंने इस बार मुद्दा बना रखा है, और मैं उसके दिल को अपना आसिया ना समझता हूं, यार उसने आशिकों का अड्डा बना रखा है।